गोलू की मम्मी जल्दी बाहर आओ, फ्रिज आ गई है। हे नहीं, फ्रिज आइए, ठंडा पानी पियेंगे। चिल्ला चिल्ला के पूरे मोहल्ले को बता दे जिससे कि कल से ही सब ठंडा पानी पीने चले आए। अरे इसने ला के छोड़ो जी, तुम पहले फ्रिज देखो। हाँ जी, कितनी बड़ी फ्रिज लाए, नजर न लग जा। अरे मम्मी, नाले में थूका जाता है, मुंह में नहीं। अरे वही ना, तू क्यों रे? अरे गुप्ता जी फ्रिज लाए क्या? नहीं नहीं भाभी, सील पैक मेहरिया लाए, वो भी ब्रांड न्यू। अरे गुप्ता जी क्या फालतू बात कर रहे हैं? फालतू बात मैं नहीं, आप कर रही हैं। जब साफ साफ लिखा है रेफ्रिजरेटर तो काहे पूछ रही हैं? नमाइन के फ्रिज क्या लिया, भाव ही बड़ा जा रहा है इनका। जी जल्दी ऊपर ले चलो, नहीं तो सामने वाले नजर लगा देंगे। ए जी थोड़ा अच्छे से पकड़ना, गिरे ना। हाँ जी पकड़ी हो, लेकिन ये कमान खड़ा है चुपचाप। मैं भी आ गई गुप्ता जी। अच्छे से पकड़ो, गोलू की मम्मी बहुत महंगी है। चलो खोले। हे भगवान, अपशगुन कर दिया। हरामखोर बात खुलवासा है, तेरे बाप कुछ नहीं सिखाया, पहले पूजा किया जाता है। तुम तो ऐसे बोली जैसे मैं अकेले पैदा कर दिया। पूजा सिखाने कम माँ का होता, मेरा जो काम तो मैंने कर दिया। अरे लड़िए मत भैया, जरा ठंडा पानी पिलाइए नई फ्रिज का। भाभी जी आप एकदम बहुत सद्दी है क्या? काहे? भाभी जी को उड़ापन की भी हद होती, पहले पूजा हो जाए, प्लक लग जाता, ना ठंडा पानी पिलाए। देखो नई नई फ्रिज आई, ठंडा ठंडा पानी लाए। देखो नई नई फ्रिज आई, ठंडा ठंडा पानी लाए। अब खोलिए नजी फ्रिज का तो पता नहीं, पर गुप्ता जी मेहरिया जरूर ले आए हैं। लगता है गलती हो गई। गुप्ता भाग, रोक पर आई औरत को घर लाकर शर्म नहीं आती।